3 ऐसे जानवर जिसके साथ प्रकृति ने ही गंदा मजाक कर दिया। नंबर 1, कई बार गर्मियों में जब मगरमच्छ शिकार के पीछे कीचड़ में छिप के घात लगाता है, तभी गर्मी के कारण कीचड़ सूख के सख्त हो जाता है और बेचारे मगरमच्छ कई महीनों तक इसमें फंसे रहते हैं और ये वापस तभी बाहर निकल पाते हैं जब बारिश होती है। हालांकि मगरमच्छ कीचड़ में फंसे रहने के बावजूद भी इसलिए नहीं मरते क्योंकि ये 3 सालों तक बिना कुछ खाए पिए रह सकते हैं। नंबर 2, फ्लेमिंगो के पैर काफी लंबे और पतले होते हैं जिस वजह से इन्हें भागने और खड़े रहने में कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन इनके बच्चों के पैर काफी मोटे होते हैं जिसकी वजह से इन्हें चलने में भी बहुत परेशानी होती है। नंबर 3, एक गिलहरी अपने दांतों से चीजों को हमेशा काटती रहती है और ऐसा गिलहरी का शौक नहीं बल्कि मजबूरी है, क्योंकि अगर ये ऐसा नहीं करेंगे तो इनके दांत हमेशा बढ़ते रहेंगे, उसके बाद उन्हें खाने को निगलने में भी काफी परेशानी होगी।